अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। इससे पहले मैंने वीडियो बनाई थी 2-2.5 घंटे पहले, तब बारिश हो रही थी। अब स्नो पड़ रही है। अब मैंने कहीं जाना था तो चले आपको भी लेके चलता हूँ, आए मेरे साथ। दोस्तों, पहले मैं रास्ता भूल गया था। हाँ, अब ठीक है। तो दोस्तों, तो वीडियो देखकर कमेंट में करके ज़रूर बताना आपको स्नोफॉल नाइट वीडियो कैसी लगी, इसका नज़ारा आपको कैसा लगा। जो नए हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें और लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। ये सारी रात इसी तरह पड़ती रहेगी, तो सुबह मैं आपको दिखाऊंगा सुबह के टाइम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक ठाक है? तो चलें आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये रात की स्नो पड़ रही है। ये देखें, फ्रीज हो गया है। ये मेरे घर की बालकनी है, फ्रंट वाली। तो चले अब नीचे चलता हूँ, तो नीचे वाले पोर्शन को क्लीन अप करता हूँ। चलें जी, अल्लाह का नाम लेके काम शुरू करते हैं। आज तो बहुत खास है। ये देखिए, बहुत सॉफ्ट हो गई है।
Ui. देरी लगा दी है, सख्त हो गई है तो जोर लगता है। सख्त इसलिए हो गई है, इसमें पानी शामिल हो गया है। देरी लगा दी है, सख्त हो गई है तो जोर लगता है। सख्त इसलिए हो गई है, इसमें पानी शामिल हो गया है। करते हैं ये पहले साफ कर लेते हैं खड़ा होने के लिए। One, two, Well, this good job and bad job. You decide. You tell the commenter. अभी इसके अलावा भी करना है, वो भी बताता हूँ आपको। स्लो जाओ सख्त हो जाती है, फिर काम भी बहुत हार्ड हो जाता है, आसान नहीं रहता, मुश्किल हो जाता है। चलो जी, अब ये ले आया हूँ, इससे करते हैं रास्ते को साफ। साथ ही
work, huh? Yeah, very hard. So mixing the water, that's why it's hard. You getting rough story, mate? Yeah. 3 April, no? I never in Greece. 6 May. 6 Yeah, May. 6 May have snow. The grapes like that. Next day, nothing. Oh. All broke. Today, Very bad. Yeah. ये तो पहला कोट है, अभी भी स्लो बहुत हो रही है, तो दूसरा कोट भी लगेगा, हो सकता है तीसरा कोट भी लगे, पर मेरी बस हो जाएगी। चले करना तो है। ये देखिए अब हवा चलना भी तेज हो गई है। तो ये अपनी गाड़ी इलेक्ट्रिक गाड़ी, इसे भी क्लीन करूँगा बाद में। और सामने रोड पे देखें, रोड को तो वो साफ कर किया, तो साइडों पर बर्फ लगा गए हैं। अभी मैंने जो क्लीन किया है वो आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जो अभी मैंने किया है, फिर उसके बाद ये सीढ़ी है, फिर ये रास्ता है। तो चले व्यूअर्स, आज की मॉर्निंग की यही मसरूफियत थी। अपनी दुआओं में याद रखें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें और दोस्तों को भी बताकर उनसे भी शेयर करवाएं। तो चले आपको मिलता हूँ कुछ थोड़ी देर में।